हेलो एंड वेलकम टू हमारी आपकी रसोई से। आज हम जो रेसिपी बनाने जा रहे हैं वो है बेल पेपर राउंडल्स। इसे आप किसी भी पार्टी में एज स्टार्टर सर्व कर सकते हैं या फिर जब भी आपका खाने का मन हो तब बना सकते हैं, क्योंकि इसे बनाना बहुत ही इजी है। साथ ही बहुत ही इजीली अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है इसमें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने ग्रीन और रेड दो बेल पेपर्स ली हैं। आप चाहे तो ग्रीन खाली सिर्फ ग्रीन से भी बना सकते हैं और चाहे तो आप तीनों कलर की बेल पेपर्स ले सकते हैं। सबसे पहले ये इसका ऊपर का पार्ट और ये नीचे का पार्ट कट कर लेंगे और इन्हें फेंकना नहीं है, इन्हें भी चॉप करके हम यूज़ करेंगे। और उसके बाद इनके हाफ इंच के राउंड्स कट कर लेंगे। ये हम रिंग्स बना लेंगे। और ये जो इसका बीच का पार्ट है इसे निकाल के फेंक देंगे। देखिए इस तरह से मैंने ये रिंग्स काट लिए हैं। अब ये ऊपर नीचे के जो पार्ट्स बचे हैं इनको हम फाइनली चॉप कर लेंगे। अब हम एक बोल लेंगे, उसमें ये शिमला मिर्च ले लेंगे, इसमें ऐड करेंगे एक महीन कटी प्याज। सब्जियां जो भी हम काटेंगे इसमें वो सब अच्छी फाइनली चॉप्ड होनी चाहिए। एक महीन कटी गाजर, ये देखिए एकदम फाइनली चॉप्ड है। ये 4 मशरूम्स लेकर मैंने ब्लांच करके इन्हें भी फाइनली चॉप कर दिया है। अगर आप मशरूम नहीं खाते हैं तो आप इन्हें अवॉइड भी कर सकते हैं। हाफ कप बॉइल्ड कॉर्न्स, साथ ही डालेंगे इसमें 2 एग्स, एक टीस्पून काली मिर्च और स्वाद अनुसार नमक। अब इन सभी चीज़ों को आपस में खूब अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये काफ़ी पतला लग रहा है, इसमें 1 टेबलस्पून मैदा और ऐड कर देंगे। मैंने इसमें टोटल 2 टेबलस्पून मैदा ऐड करी है। देखिए ये इस तरह की कंसिस्टेंसी हो गई है। अब एक पैन लेंगे और उसे ऑयल से ग्रीस कर देंगे। अब इस पे हम रखेंगे ये शिमला मिर्च के पीसेस, इन रिंग्स को इसमें लगा देंगे। और इन रिंग्स के बीच में डालेंगे हम ये हमारा तैयार मिक्सचर। अब इन्हें हम 2 से 3 मिनट तक एक साइड से सिकने देंगे। अब हम इन्हें एक साइड से सिक गई हैं, इन्हें अब हम पलट देंगे। ये देखिए एक साइड से अच्छा सा सिक गई हैं, इन्हें सबको पलट देंगे। अब इन्हें हम दूसरी साइड से पलट के देख लेते हैं। देखिए इधर से भी सिक कर बिल्कुल बढ़िया तैयार हो गए हैं। इन्हें अब हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह से दूसरे राउंडल्स तैयार करते हैं। एक बार फिर से ग्रीस कर लेंगे और ये शिमला मिर्च लगा देंगे।
इन्हें हमें मीडियम हीट पे ही कुक करना है, ताकि अंदर से जो सब्जियां हैं वो हल्की हल्की गल भी जाएं। और अगर आपको ये घोल थोड़ा पतला लगे तो आप इसमें थोड़ी सी मैदा अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। देखिए ये भी तैयार हो गए हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट पर निकाल लेते हैं। दोनों साइड से अच्छे से सिक गए हैं। तो देखा आपने कितनी जल्दी से बनकर तैयार हो गई हमारे ये कैप्सिकम राउंडल्स। टेस्टी, डिलीशियस। आपका भी मन कर रहा होगा कि इतने टेम्पटिंग कैप्सिकम्स को खाया जाए, तो देर किस बात की, जल्दी से बनाएं और इसका मज़ा लें। और फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। साथ ही मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें ताकि मेरी लेटेस्ट रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हैव अ नाइस डे। Thank you for watching.